for being with us. And the topic of today's QA session is Future of Higher Education. So, Doc Saab, before going into the details of anything, what is going on currently in higher education, please share your vision of higher education. Where do you see higher education in upcoming 1 year? Ya aapka vision kya hai iske baare mein? Please, aap kindly hamare saath share kijiye. Will we continue in English or is this in Urdu or This is mixed? bilingual. This is What bilingual. is your Urdu. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. First of all, thank you to you and thank you to Mia Saab for the very warm welcome. As you know, when I took over as the chairman HEC in June of 2018, one of the concerns that we had was that the previous several years had seen an increase in quantity in numbers of various indicators, but simultaneously deterioration in quality in some very, very important areas. So the numbers, I think, are quite well known. The numbers of students, the number of faculty members, the number of universities, the number of PhDs and PhD faculty members, number of research papers, all of them had registered significant increases. But when we actually looked at the outcome, we found that the quality dimension was not only lacking, but there were strong indications that it had deteriorated, and that it had deteriorated not by accident, but by design. Because the focus on the quantity was combined with a kind of a total neglect of dimensions or variables that needed to be kept before us to pursue quality. And I can give you a number of examples of this. Our students are finding it difficult to fit into the job market. Employers complain all the time ke aapke log jo hain taiyar nahi hote, ready nahi hote, etc., etc. In the competitive tests, both domestically and internationally, our students' performance rate is quite low. In the CSS exams, only about 2 to 3%, less than 3% of the people pass the exam. आप ये इसको इस तरह से सोचें कि उसमें हमारे तमाम एग्जाम स्टूडेंट्स पास कर चुके होते हैं और फिर एक एग्जाम जो काफी काफी वेल नोन है उसमें से 100 में से वो मुश्किल 2 लोग पास होते हैं. तो इट्स रियली अ मैटर ऑफ ट्रेमेंडस पेन फॉर अस. सिमिलरली व्हेन वी लुक एट द परफॉर्मेंस ऑफ आवर स्टूडेंट्स इन इंटरनेशनल टेस्ट सच एज GREs और एडमिशंस टेस्ट इन इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज, our performance rate is quite low. Even we have looked at HEC organized recently an assessment exercise, a gap assessment exercise for our new entrants to faculty, people who had just received their PhDs, and we found that a large number of those were really not ready to take on those positions. That means that the essential skills were missing. So ye kafi concerns the hamare. Secondly, we were concerned that the deterioration had to do almost directly with the past kya kehna chahiye, intervention of HEC. Wherever HEC was missing, things had gone well. Wherever HEC was, the more proactive HEC was, the worse the outcome had been. So engineering and medical programs were still doing well compared to the others. Their quality had been retained, but that was largely because they were regulated by the Pakistan Engineering Council and the Pakistan Medical and Dental Council, now PMC. The non-profit universities, particularly LUMS and AKU and others, had established world-class programs. And a number of other private universities were coming up with good quality programs, which we were seeing as potential areas of success. A number of universities established by the
you know, former established out of former military institutions, NUST, Air University, Beria University. They seem to be doing better than most of the other universities. So wherever HEC was very active, we found that the deterioration was much higher. In fact, the one degree which HEC had consistently pushed and forced universities to enter into, which is the PhD degree, had suffered the worst damage. And many employers complained to me that a Pakistani PhD was an extremely weak degree and oftentimes did not give any information whatsoever about the quality of the candidate. So we felt that there was a major concern. Similarly, there was a major concern with regard to the research outputs. The research outputs, the number of papers had increased, but basically they were a very large number of them were of very poor quality. And more importantly, had no significant impact in terms of addition to knowledge or contribution to the economic or social well-being of the country. So research was, of course, a major problem. And that also had to do with the kind of policies that had been set up, kind of incentive programs which focused only on numbers and actually encouraged people to cheat. There are stories that in the early years, HEC established policies to give an honorarium to anybody who published a paper. And basically, people were publishing with multiple authors and everybody was getting those honorariums, particularly the people who were in a position of authority. And so the real focus was on quantity and there was no focus on quality whatsoever. So after 20 years, it's very difficult for us to say that we in academia have produced the kind of research that can help this country in some you know, feasible, tangible manner. So bahut mushkil hai ye baat kehna ki humne kya research produce ki hai. So these are the challenges. The third challenge that I felt was that HEC had actually arrogated to itself much of the authority that ought to belong to the universities. So it was HEC that was telling them ki ji degree kya hoti hai aur kaise hoti hai, and it was doing a very bad job of it. It was doing a very bad job. Agar acha kaam karte fir bhi koi justification. Which means that the autonomy of the universities had been interfered with. But it had been interfered with in a manner which was detrimental to education and research, not beneficial to it. And one of the reasons why that happened was because the rules were made in a way in which they could be twisted and interpreted in multiple manners. They gave a lot of discretionary authority to the staff within HEC. And were not transparent, were not efficient, were not really effective in many ways. So one of our concerns was to make, in order to enhance the autonomy of universities, to convert HEC from what it had become, namely a kind of a feudal organization to dispense favors, into a more professional organizations, a rule-based organizations, which would set the rules according to which the universities would then go ahead and, you know, chart their own path. So when I took over, I had these three concerns. Concern number one is the quality of education, in which no attention had been given, specifically the areas in which HEC had come in, the quality had deteriorated. Isko kaise rescue karna? Challenge number two is the quality and relevance of research in the country, which was at this moment quite abysmal and leading to a very, very weak research output and basically not a very good return for the money that had been spent. And question number three, how to enhance the autonomy of the university so they are better able to serve the students in a more effective manner. So isme hamara basic concern ye tha ke convert it into a kind of a rule-based organization. Usme hum discretionary authority khatam kar dein aur har cheez jo hai wo isko operation kare rules ke upar, so that people begin to understand, compete,
And only the those who can compete on merit get the benefit, and those who cannot compete on merit are incentivized to work harder. तो एक तो ये जनरल कंसर्न था. दूसरा ये कंसर्न था कि तो पहली चीज़ तो सिर्फ ये है कि सारे रूल्स को कंसोलिडेट करके उनको ट्रांसपेरेंट करें और मेरिट बेस्ड करें. दूसरा ये कंसर्न था कि हर एरिया में जो जो वीकनेसेस हैं रिसर्च में और एजुकेशन में उनको प्लग किया जाए ताकि जो है वो उसको एड्रेस कर सके. तीसरा हमारे अपने ऑपरेशंस जो थे विच वर एक्सट्रीमली डिस्क्रेशनरी एंड फ्यूडलिस्टिक उनको कन्वर्ट करें इनटू मोर प्रोफेशनल एंड ट्रांसपेरेंट सिस्टम्स. एंड फोर्थ वी वर आल्सो कंसर्न्ड दैट द टेक्नोलॉजी हैड नॉट बीन यूज्ड वेरी इफेक्टिवली इन आवर एजुकेशनल एंड रिसर्च सिस्टम. सो टेक्नोलॉजी को कैसे हार्नेस किया जाए सो दैट पीपल आर एबल टू टेक एडवांटेज ऑफ इट. Now this is the these are the four areas in which we have been working in the last 2.5 years, and hopefully the current crisis will settle itself and we will be allowed to continue on the path that I have outlined to you. So with these words, I turn it back to you. We are hopeful about it, but my question related to what you have said, ki aap, in the last 2.5 years, so as per your observation, ya aapne gauge to rakha hoga ki kya iska success ratio tha. What were the changes? What is the output which has affected the general public? I mean, higher education means it has to be connected with the GDP growth. It has to be, you know, affecting the life of a common man, benefiting him. Lekin hamare yahan aapke lihaz se kya iska connectivity hai with the GDP growth and the life of common man? Aur aapke last 2.5 years mein kis tarah ye cheeze behtar hui hain? अच्छा देखें इसमें दो चीजें हैं. लेट्स सेपरेट आउट द टू एरियाज दैट वी हैव टॉक्ड अबाउट. वन इज एजुकेशन एंड द अदर इज रिसर्च. एजुकेशन इटसेल्फ इज अ काइंड ऑफ अ प्रोसेस व्हिच गिव्स डिविडेंड्स ओवर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम. व्हिच मींस इफ टुडे वी बिगिन टू इम्प्रूव द क्वालिटी ऑफ एजुकेशन यू विल बिगिन टू सी द रिजल्ट्स 2 years, 3 years, 4 years डाउन द लाइन एंड समटाइम्स 20 years डाउन द लाइन. So one of the things that I looked at when I took over was ke HEC has been there for 20 years or us waqt to 16 saal hue the. HEC has been there for almost 20 years, for almost 2 decades. We should see some results. And what we saw was that they were extremely harmful results jo hame nazar aa rahe the. Quality of education, quality of research dono. To ab hamara ye concern tha isme कि देखें इसको दो तरीके से हमने करना है. एक तो ये कि हमने सिस्टम्स ऐसे बनाने हैं जिसमें कि जो इम्प्रूवमेंट हम चाहते हैं उसको हम रिवॉर्ड करें और जो खराबी है उसको हम पीनलाइज करें. वो सिस्टम ऐसे नहीं थे इसलिए कि वो बहुत फ्यूडल सिस्टम थे. वो फ्यूडल सिस्टम से मेरे बात ये होती है कि फ्यूडल सिस्टम उसको कहते हैं जो कि एवरीथिंग इज बेस्ड ऑन डिस्क्रिप्शन. तो बजाय इसके हम डिस्क्रेशन हो हम उसको सारा उस सिस्टम्स के ऊपर लेके आए. तो हमारा पहला कंसर्न ये था कि सब चीज़ों को एक सिस्टम्स बेस पे लाएं ताकि सबको पता हो कि जी ये करेंगे तो हमें फायदा होगा, ये करेंगे तो हमें नुकसान होगा, राइट? एंड देन दे कैन बिल्ड इट फ्रॉम देयर. सो दैट इज वन कंसर्न. एंड वंस इट बिगिंस टू टेक रूट पीपल विल बिगिन टू सी दी डिफरेंस. द सेकेंड थिंग इज दैट इट इज माई फर्म बिलीफ कि देखें चीज़ ये है कि इट इज नॉट HEC which is going to solve the education problem. At the end of the day, HEC and the university itself is a means of creating that relationship between the teacher and the student. If your teacher is not motivated and your student is not motivated, nothing that HEC can do or the university can do is going to have an effect. So hamara kaam ye hai ki teacher ko bhi motivate kare, uske skill level ko enhance kare, unko bataye ki ye cheez zyada important hai, ye cheez kam important hai. यूनिवर्सिटीज़ को मोटिवेट करें कि उन्हीं चीज़ों को इम्पोर्टेंस दें ताकि वो लेके आए. और स्टूडेंट्स को भी हम मोटिवेट करें, इसमें उत्तर टेक्नोलॉजी का भी इशू आ जाता है कि ताकि वो ये इसके बेनिफिट्स उठाएं. इस वक्त जो हमारा सिस्टम है वो इन सब चीज़ों को नहीं कर रहा. सो हमने इसको ट्रांसफॉर्म करना है एंड दिस ट्रांसफॉर्मेशन इज गोइंग टू टेक प्लेस एज यू नो इन अ काइंड ऑफ अ ग्रेजुअल प्रोसेस. तो ये हमने प्रोसेस इस वक्त शुरू किया हुआ है. Already we are seeing some results, but this is not something which I expect ke ji main aapko immediate results de dunga. The immediate results I will give to you is ke ji ye system humne ab establish kar diya, log ne is pe amal karna shuru kar diya. Ye main aapko
दूसरी साइड जो है रिसर्च की है. इस वक्त जो है जब हम मैंने टेक ओवर किया तो बिटवीन वन अबाउट रफली 1 बिलियन ए ईयर हम देते थे ऐसे रिसर्च ग्रांट्स में, और 3 बिलियन रुपीज हम देते थे फॉर रिसर्च इंस्टीट्यूशंस बेस्ड एट यूनिवर्सिटी. सो टोटल अबाउट 4 बिलियन. इसको हम इंक्रीज करके 6 बिलियन तक ले जा रहे हैं बाय द वे. बट द प्रॉब्लम वाज के देयर वाज नो अकाउंटेबिलिटी. सो यू नो पीपल नंबर वन द फंडिंग वाज बीइंग गिवन फॉर यू नो ऑन वेरी स्ट्रेंज बेसिस. द असेसमेंट ऑफ द प्रपोजल्स वाज वेरी वेरी डिफिशिएंट. And we also find very strange patterns. Ke, we found ke ji, they were clustering of proposals. Ke kuch universities ko favor kiya ja raha hai, kuch ko nahi kiya ja raha hai, etc., etc. Kuch shahron ko favor kiya ja raha hai. So there was a very strong suspicion ke ye jo hai, ye, this is not a very transparent and effective organization. Wo usko hum theek kar rahe hain, but the real proof of the pudding is in the eating. Dekhen, agar aap research karte hain, लेट्स से आप केमिस्ट्री पे रिसर्च कर रहे हैं, आई वॉन्ट टू नो कि जी आपने कोई दवाई बनाई है कि नहीं बनाई, कोई नया केमिकल आया है कि नहीं, यू नो हमारे एक्सपोर्ट्स में इजाफा हुआ है कि नहीं हुआ, हमारी प्रोडक्टिविटी में इजाफा हुआ है कि नहीं हुआ. द आंसर इज नहीं हुआ. देर इज नो एविडेंस व्हाटसोएवर दैट एनी ऑफ दीज थिंग्स हैव बीन डन. देर आर लार्ज नंबर्स ऑफ अदर प्रॉब्लम्स. देखे ना यार, मैं बहुत सिंपल चीज आपको बताता हूँ. आप हर दफा नई गवर्नमेंट आती है, आपको प्रॉब्लम होता है कि जी फाइनेंस मिनिस्ट्री के लोग को के लिए लोगों को हायर करना मुश्किल हो जाता है, बाहर से लोगों को बुलवाना पड़ता है, एटसेट्रा एटसेट्रा. वी आर नॉट टीचिंग पीपल द स्किल्स दैट दे नीड व्हिच दिस कंट्री नीड्स. ठीक है ना, इकोनॉमिक स्किल्स नहीं पढ़ाया जा रहे उनको, फाइनेंस के स्किल्स प्रॉपरली नहीं पढ़ाए जा रहे. ये हमारे यहाँ टेररिज्म का प्रॉब्लम है, क्राइम का प्रॉब्लम है, उस किस्म के स्किल्स नहीं पढ़ाए जा रहे. History ka problem hai. We don't understand our own history. We don't understand our own civilization. Any idiot can come up and you know start spreading fake information. Aur humare paas koi tarika nahi hai usko karne ka. Dekhiye, the entire educational system is a part of this process. We have to start producing the things that the country needs, and we are not doing it. So, humne is waqt to ye kiya hai ki number one, aapki sari research ko humne kaha hai ki you have to tell us which problems you are going to solve. And how you will your research contribute to that problem? Number one, you know, we have expanded the budget. Dusra, phir humne tamam jo research centers ko hum paise de rahe hain, sabko humne kaha ki ji aapki accountability hogi. Aapne hame batana hoga ki aapne kya produce kiya hai, aur uske basis pe aapko paise milenge. Theek hai na? Ye nahi hai ki ek blank check mein aapko likh ke de dun ki ji aap iske sath jo marzi kare, and then you go ahead and basically do whatever you want. Now, this is more or less that was happening right now. And iske upar, as you know, there has been a lot of people whose interests have been affected, and they are now fighting back to try to take over the process from us. So the thing I'm trying to explain to you, ki jab aap systems banate hain, so you don't assess them on the basis ki ji isko main immediately aapko bhi results dunga. Aapne dekhna ye hai ki ye system jo hai, ye theek tarah se bana hai. Is it going to produce the right results, and are we pushing it fast enough so that it can begin to deliver as quickly as possible. Sir, as you have told us about the systems, aur aapne bataya ki how you are focusing on research, so there is another system, aur aap ye keh sakte hain ek aur process hai, that is private public partnership. What are your views and what is your vision about private public partnership of research and private public partnership of education? To iske bare mein aapka kya view hai? Dekhiye, I am Mia saab knows this very well. I'm a very strong supporter of both private-public partnership and of encouraging the private sector to enter into this domain. usme hota hamesha ye hai ki one has to be clear about the framework in which this partnership is going to take place. Kyunki this is an industry. I mean, I'm using the word broadly. Education is an industry. Where there is a lot of scope for cheating, you know, and literally as well as figuratively, there's a lot of scope for cheating. Yani aap jis issue ko bhi uthayenge na, to aapko usme lagega ki isme ek bahut bada cheating ka potential hai. One simple thing that I can give to you that you know, a degree at the end of the day is just a piece of paper. Theek hai, ek kagaz ke upar kuch likha hua hai. उसकी वैल्यू डिपेंड करती है कि वेदर द एम्प्लॉयर्स वेदर द यूजर्स
दे थिंक कि इस डिग्री का होल्डर जो है उसको कुछ आता है. नाउ इफ आई स्टार्ट इशूइंग डिग्रीज विदाउट ड्यू प्रोसेस देन द इंटायर वैल्यू ऑफ द डिग्री बिगिंस टू डिक्लाइन. तो चीटिंग का इसमें बहुत ज्यादा पोटेंशियल है. ये ऐसी आप समझ लें कि जैसे जस्ट टू गिव यू एन एनालॉजी, जैसे हम बोतल का पानी पीते हैं तो बोतल का पानी जो है उसकी हम यू नो व्हेन वी बाय अ बॉटल वो मिनरल वाटर या सेफ वाटर है, सो वी आर प्रिपेयर टू पे अ सर्टेन प्राइस. बट यू नो यू कांट टेल द डिफरेंस बिटवीन दैट एंड टैप वाटर. इफ समबडी स्टार्ट्स चीटिंग दे कैन मेक अ लॉट ऑफ मनी, लेकिन उससे होगा ये कि वो ब्रांड नेम नीचे हो जाएगा. द मोमेंट पीपल स्टार्ट चीटिंग देन द ब्रांड नेम विल बिगिन टू डिसअपीयर. तो इस वक्त हमारे सिस्टम में ये था कि चूंकि चीटिंग के पोटेंशियल बहुत ज्यादा है, इसका पब्लिक प्राइवेट से कोई ताल्लुक नहीं है. पब्लिक यूनिवर्सिटीज भी चीट करती हैं, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज भी चीट करती हैं. इफ द क्वालिटी ऑफ द डिग्रीज बिगिंस टू डिक्लाइन देन अल्टीमेटली इट इज द स्टूडेंट हु सफर्स, बिकॉज व्हेन यू ग्रेजुएट फ्रॉम द यूनिवर्सिटी विद अ डिग्री द मार्केट विल बेसिकली से कि इस डिग्री का कोई फायदा नहीं, आप सिफारिश लेके आए. राइट, दैट्स मोर और लेस व्हाट इज हैपनिंग. सो द इम्पॉर्टेंट थिंग इज कि देयर शुड बी अ प्रॉपर फ्रेमवर्क within which people should know ki ji these are go areas and these are no go areas, you know, that you encourage the private sector to come in but not but discourage them from putting out products of an inferior or even a harmful quality. Right, ki ji aap dukan lagaye lekin chini ke bajaye patthar na beche. Right, or saaf pani ke bajaye ganda pani na beche. Right, so these are things that we have to agree on. There are also things ke jahan pe जितना ज्यादा फाइनेंशियल इंसेंटिव ज्यादा होता है उतना ज्यादा चीटिंग का पोटेंशियल ज्यादा हो जाता है. ठीक है, जैसे हमें बहुत ज्यादा कंसर्न है लैंड ग्रैबिंग की वजह से कि वो एक माफिया बन गया है अबाउट. एंड आई दिस इज नॉट बाय द वे विद रिगार्ड टू प्राइवेट यूनिवर्सिटीज, दिस इज विद रिगार्ड टू पब्लिक यूनिवर्सिटीज. देयर इज अ माफिया टू ट्राई टू टेक ओवर सम ऑफ द लैंड्स ऑफ द पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज. तो इस चीज का फ्रेमवर्क बनाने की जरूरत है. तो हमारा कंसर्न ये था कि हम इन सिस्टम्स को न सिर्फ ट्रांसपेरेंट कर दें, उन रूल्स को इतना क्लियर कर दें दैट मोर एंड मोर पीपल विल बी एनकरेज टू कम इन. दे विल फील देयर इज ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, दे विल फील दैट द रूल्स आर देयर एंड दे आर नॉट गोइंग टू बी थ्रोन अराउंड बैंडीड अराउंड फॉर नो रीजन एट ऑल. बट दे विल ऑल्सो बी वेरी क्लियर कि जी ये काम कर सकते हैं हम और ये काम हम नहीं कर सकते. द मोमेंट यू हैव दिस देन मोर एंड मोर ऑफ द प्राइवेट सेक्टर विल कम इन एंड वी विल हैव इफेक्टिव पार्टनरशिप. अगर आप नहीं करेंगे, अगर आप डिस्क्रेशन के बेस पे करेंगे तो सिर्फ चीटिंग होगी, उसका रिजल्ट्स जो है जो आप चाहते हैं वो नहीं मिलेंगे. आई होप आई एम मेकिंग माय सेल्फ क्लियर. यस सर, यू ट्रूली यू नो मेड योर पॉइंट. अब किसी से रिलेटेड सर, आई हैव अनदर क्वेश्चन, दैट इज कि यू टॉक्ड अबाउट यू नो प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप्स एंड प्राइवेट यूनिवर्सिटीज. वी हैव सीन दिस के एक तरफ हमारी जो गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज है हु आर टेकिंग जस्ट अ कपल ऑफ स्टूडेंट्स और बड़े कम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का इनटेक होता है एंड दे हैव बीन गिवन अ लॉट ऑफ फंड्स. लेकिन दूसरी तरफ प्राइवेट यूनिवर्सिटीज ऑब्वियसली दे आर रनिंग ऑन अ बिजनेस मॉडल, लेकिन दे हैव नेवर बीन आई बिलीव इन माय नॉलेज, मे बी आई एम रॉन्ग, कि उनको वो इंसेंटिव या एटलीस्ट सपोर्ट जो मिलना चाहिए इन टर्म्स ऑफ फाइनेंशियल सपोर्ट या उनकी फैकल्टी को फॉर सेंडिंग देम आउट फॉर पीएचडीज ऑन फैकल्टी एक्सचेंज प्रोग्राम, दैट हैज नेवर बीन और एटलीस्ट नॉट प्रोमिनेंटली बीइंग गिवन बाय द एचईसी. तो व्हाट इज योर व्यू ऑन दिस पॉइंट? नहीं, दिस इज पार्शली करेक्ट एंड वी आर वेरी मच सीज्ड ऑफ इट. देखें, लेट्स से द इशू इज, मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड एक्सप्लेन कर दूं फिर वो आपको. इशू बहुत सिंपल है. इन ऑर्डर टू प्रोवाइड एन एजुकेशन टू अ स्टूडेंट इट कॉस्ट मनी. प्रोफेसर हायर करने हैं, क्लासरूम बनानी है, लेबोरेटरीज हैं, लाइब्रेरीज हैं, टेक्नोलॉजी सिस्टम बनाने हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा. ऑन एवरेज इस वक्त पाकिस्तान में पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज में कोई तकरीबन 2 लाख रुपए पर स्टूडेंट खर्चा आता है पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज के, 1,80,000 के करीब. उसमें से पर स्टूडेंट गवर्नमेंट जो है वो कोई 50,000 रुपए की ग्रांट देती है पर स्टूडेंट. द पर्पज ऑफ कोर्स इज कि जी द पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज शुड बी एबल टू ऑफर एजुकेशन एट अ लोअर कॉस्ट to make it affordable for the public. But the thing is that if it is not able to offer at a lower cost, then whatever the cost is, the university will have to
रिकवर इट फ्रॉम द स्टूडेंट्स, ठीक है ना। तो अगर आपका खर्चा जो है 2 लाख रुपए पर स्टूडेंट आता है, प्राइवेट में थोड़ा सा ज्यादा है, वो भी मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ, लेकिन अगर आपका 2 लाख रुपए का खर्चा आता है तो आपने 2 लाख रुपए रिकवर करने। तो पब्लिक सेक्टर में ये है कि अगर आपके 2 लाख रुपए में आता है तो आप 1,50,000 रिकवर करें, 50,000 हम आपको दे देंगे इस वक्त की जो सिचुएशन। उसमें भी हम उनसे ये कहते हैं कि आप इस तरह से ना करें, आप जो हैं कुछ स्टूडेंट्स को 0 cost के ऊपर दें जो कि बिल्कुल अफोर्ड नहीं कर सकते, कुछ को जो हैं उनसे सिर्फ 50,000 चार्ज करें, कुछ से ज़्यादा चार्ज करें, तो आप अपने बजट को डिफरेंट तरीके से मैनेज करें। प्राइवेट सेक्टर को भी हम कहते हैं कि जी अगर आपका 2 लाख खर्चा आता है तो आप 2.5 लाख चार्ज करें, लेकिन फॉर 20% ऑफ द स्टूडेंट्स आप स्कॉलरशिप रखें ताकि गरीब बच्चे भी आपके पास आके पढ़ सकें, राइट। सो वी हैव अ डिफरेंट मॉडल फॉर दिस। सो द फर्स्ट थिंग टू डू टू अंडरस्टैंड इज दिस, that private sector universities or non-profit universities cannot get a subsidy because that is not their business model. Public sector universities do get a subsidy because we want to make education affordable. That's the first thing. There has been some debate ki hum isko voucher system ke through karenge, student jahan bhi jana. I don't think that we are quite ready for it. Maybe at some point, another 10 years, we might go get to that point. Is waqt ye hamare paas situation. But having said that, there are a number of areas in which we do want to encourage the public sector, the private sector universities also. Ek cheez jo hum kar rahe hain ki jab hum students ko scholarships dete hain to go abroad for a PhD, to hum unke ye nahi kehte ki aap wapas aake public sector mein kaam karein, right? Hum unse ye kehte hain ki aap jayein apna PhD karein, aapne aake 5 saal Pakistan mein kaam karna hai, aap kahin pe bhi naukri kar le, theek hai? Now that is in some sense an indirect subsidy to any university, both public and private sector, right? Because aap, you know, in order to get a PhD degree, you don't have to support them. Aapko bani banayi cheez mil jati hai, aap yahan pe aake kar sakte hain. That is number one that we provide. The second thing that we also provide is ke hum universities mein distinguish karte hain between purely private sector universities and non-profit universities, jo kuch standards ko meet karte hain. और नॉन प्रॉफिट को हम रिसर्च फंडिंग के लिए हमने उनको एलिजिबल करार दे दिया ताकि वो रिसर्च में भी हिस्सा ले सकें और जो रिसर्च फंड्स हैं उनको एक्सेस कर सकें। सो दैट्स अ फॉर्म ऑफ इनडायरेक्ट सब्सिडी इवन फॉर द नॉन प्रॉफिट एंटिटीज। एंड देन देयर आर नंबर ऑफ एरियाज जो ये हैं, जो कहना चाहिए ये कैपेसिटी बिल्डिंग वगैरह प्रोग्राम्स हैं, उसको भी हमने जो है यूनिवर्सिटीज के लिए ओपन रखा हुआ है। बट प्लीज अंडरस्टैंड दैट देयर इज अ डिफरेंट बिजनेस मॉडल इन प्लेस, एंड हमारा काम ये था कि इस बिजनेस मॉडल को क्लैरिफाई कर दें और हर एक को पता हो कि जी इतनी चीज़ें हमें इस हेड से आ सकती हैं, इतने इस हेड से आ सकती हैं, बाकी आप खुद प्लान करें कि आपने कैसे डिलीवर करनी है पहले, ठीक है। सर, यू हैव टॉक्ड अबाउट पीएचडीज और आपने जब ये टॉक इनिशिएट की उसके शुरू में भी कहा रिसर्च आउटपुट एंड क्वालिटी ऑफ रिसर्च। सो देयर इज माय ऑब्जर्वेशन, मे बी आई एम रॉन्ग अगेन, बट माय ऑब्जर्वेशन इज कि देयर आर मेनी पीएचडीज, मेनी ऑफ देम आर वेरी गुड, लेकिन देयर आर सर्टेन पीएचडीज एज वेल जिनकी ना तो वापस आने के बाद पाकिस्तान वो रिसर्च पब्लिकेशंस हैं, ना तो क्वालिटी ऑफ वर्क है, सिर्फ एक पीएचडी का टाइटल है। तो इस व्हाट्स योर पॉइंट ऑफ व्यू अबाउट दिस थिंग? देखें, चीज ये है, आई वांट टू आंसर दिस क्वेश्चन इन टू पार्ट्स। द फर्स्ट पार्ट इज आई थिंक आई एंटायरली एग्री विद यू दैट नंबर ऑफ पीपल विद पीएचडीज were given a degree without being given the proper training. और उसकी बुनियादी वजह यह है कि यूनिवर्सिटीज के अपने कोई सिस्टम्स नहीं है PhDs को प्रॉपरली तालीम देने के। वो कुछ जो भी हमने एक किस्म का स्केची सा प्रोग्राम बनाया हुआ था कि कुछ कोर्सेज वोर्सेज कर लें और फिर वो, लेकिन वो सही तौर से उनको जो तालीम मिलनी चाहिए वो नहीं मिल रही थी। उसको अभी हमने पीएचडी पॉलिसी के थ्रू करेक्ट करने की कोशिश की है कि वो उनको वाकई सही तालीम दी जाए। यू नो, एजुकेटिंग और मेंटरिंग अ पीएचडी स्टूडेंट इज अ वेरी वेरी मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड द यूनिवर्सिटीज हैव बीन डीलिंग विद इट इन अ वेरी कैजुअल वे एंड इन पार्ट बिकॉज ऑफ HEC's पॉलिसीज जो उनको इंकरेज कर रही थी कि बस आप एक असेंबली लाइन लगाएं और इनको पीएचडी डिग्रीज देते जाएं, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो उस चीज़ को अब हम कंट्रोल कर रहे हैं कि इनको सही तौर से दिया जाए। और हमें ये भी कंसर्न है कि अ पीएचडी डिग्री इज़ इन अ फैक्ट आवर सिस्टम ऑफ रिक्रूटमेंट।
जैसे फौज का होता है कि आप जब फौज में भर्ती होने लगते हैं तो आपने ISS भी जाना होता है। हमारा जो सिस्टम है इट इज द PhD, क्योंकि जिसने प्रोफेसर बनना है उसने PhD हासिल करनी है। तो अगर हम उसमें एडमिशन रिक्वायरमेंट्स कम रखेंगे और हम उनको सही तौर से असेस नहीं करेंगे, फिर हेल्प नहीं करेंगे, वी विल गेट पुअर क्वालिटी फैकल्टी, राइट? दिस इज व्हाट सीम्स टू हैव बीन डन। तो हमारा ये भी कंसर्न है कि उसकी एंट्रेंस रिक्वायरमेंट्स एक्सेट्रा को स्ट्रेंथन किया जाए। इसीलिए हमने कहा है कि आप डायरेक्टली अंडर ग्रेजुएट से लें, गेट द बेस्ट स्टूडेंट्स टू कम इनटू द PhD प्रोग्राम्स और फिर उनको मेंटर करें, उनका मेंटरिंग सिस्टम के अभी हमने डिटेल्स बनाए। बट सो दैट इज वन पार्ट ऑफ माई क्वेश्चन कि इसमें हमारी पॉलिसीज में बहुत ज्यादा खराबियां थी और जानबूझ के खराबियां क्रिएट की गई थी, इसी वजह से हमारे रिजल्ट्स इतने खराब आ रहे हैं। लेकिन दूसरा प्रॉब्लम यह है कि उसमें कुछ लोग बहुत अच्छे हैं, मैं खुद जानता हूँ पीपल हु आर डूइंग गुड वर्क एक्सेट्रा, लेकिन वो जब आप व्हेन यू मिक्स द व्हीट विद द चाफ तो फिर हमें पता नहीं चलता कि अच्छे कौन है बुरे कौन है, ठीक है ना? ये मैं उसी वही पानी की मिसाल देता हूँ कि अगर आपको पता है कि जी ये एक नेस्ले का पानी की बोतल है तो ये मैं पीऊंगा तो मैं बीमार नहीं हूँ, लेकिन अगर वही नेस्ले की पानी की बोतल में से 50% अच्छी है और 50% खराब है तो फिर नेस्ले के जो नाम है उसकी उसकी वैल्यू खत्म हो जाती है। If I don't know when I pick up a bottle, ke if I drink it, will I get sick or not? Then that title, that name becomes meaningless. So humne ye kiya ke chunke hamare paas PhD mein we have created lots of PhDs without adequate quality. Logon ne PhD mein trust karna chhod diya. Everybody now knows ke ji wo jiski marzi aati hai wo jaake wo PhD hasil kar lete hain. Universities thok mein diye ja rahi hain. HEC भी इनको encourage किया जा रही है, and you have some very good people with PhDs and some very bad people with PhDs. तो फिर PhD का क्या फायदा हुआ भाई? Right? Then that degree becomes a meaningless piece of paper. So अब इस वक्त हमारा काम ये होना चाहिए कि we have to make 100% sure that anybody who has that degree has a meaningful store of knowledge with them, a set of competencies in which everybody has confidence. At this moment, there isn't. And this is why we have introduced a new PhD policy, jiske through hum ye nayi set of competencies ko raise kar rahe hain. Abhi sahab, main isme ek aur bhi cheez kehna chahta hoon. Wo ye hai ke, unfortunately, not only in universities, also in HEC, and also in other parts of our society, logon ne competence ko attention dena chhod diya. अब जिस चीज में देखते हैं वो जब जैसे हमारे यहाँ होता है रिक्रूटमेंट, तो वो CVs आ जाते हैं, उसको वो नंबर देते हैं, हमारा स्टाफ बैठ के उसको नंबर देता है। आउट ऑफ दैट मिस्टीरियस प्रोसेस अ पैनल अपीयर्स हु आर यूजलेस, एंड आई बेसिकली आस्क देम कि जी आपने ये पैनल मेरे सामने कैसे प्रेजेंट किया, ये इनको तो कुछ नहीं आता। आई आस्क देम वेरी सिंपल क्वेश्चंस कि जी आपको क्या आता है, हाउ कैन यू हेल्प अस, दे कांट आंसर मी दैट क्वेश्चन। उन्होंने उस जॉब के लिए अप्लाई किया होता है, उनको पता नहीं होता कि हमने क्या करना। अपनी PhD थीसिस के बारे में मुझे नहीं बता सकते कि इसमें क्या लिखा था। तो मैं अपने स्टाफ से कहता था कि भाई आप क्यों यू करते, वो कहते हैं जी इनके नंबर ज्यादा आते हैं। सो देन आई हैड टू गो थ्रू द नंबर्स एंड बेसिकली रियलाइज कि ऑल ऑफ दिस प्रोसेस इज ओरिएंटेड नॉट टूवर्ड्स इम्प्रूविंग द क्वालिटी ऑफ आर ह्यूमन रिसोर्सेज but towards making money for the institutions. Ki ji, aap is degree ke baghair aapko naukri nahi di ja sakti. Isliye har kisi ke upar pressure hai ki aap ye degree hasil kare. Chahe usme kuch quality ho ya na ho, ye piece of paper ke baghair aap enter nahi ho sakte. Now this is utter nonsense. So HEC mein maine sara rules change kar diye. Basically, there is the only degree requirement is a normal undergraduate degree. उसके बाद हर चीज को हम separately evaluate करते हैं on the basis कि जी आपको आता क्या है, आप कर क्या सकते हैं, आपके पास interpersonal skills क्या हैं, आपके पास international skills क्या हैं, इन चीजों को देख के हम आपको evaluate करेंगे। ये जो है spurious किस्म के numbers ये नहीं करेंगे। तो we have to get out of that mindset. We have to get out of the mindset that the piece of paper means anything. It will only mean what you put in it, and we are not putting enough in it. This is great. This is really amazing. And this is related. I have another question because I've been teaching engineering student and computer sciences student.
आई हैव सीन लॉट ऑफ स्टूडेंट्स जिनके बड़े जबरदस्त रिसर्च प्रोजेक्ट्स होते हैं एंड इनफैक्ट इफ आई वुड नेम स्मार्ट ग्रिड एंड स्मार्ट इरिगेशन सिस्टम एंड यू नो कन्वर्टिंग ह्यूमिडिटी इनटू वाटर इनटू कोस्टल एरियाज, इस तरह के प्रोजेक्ट्स जिनके वर्किंग प्रोटोटाइप्स अवेलेबल होते हैं बट ड्यू टू लैक ऑफ कनेक्टिविटी विद इंडस्ट्री और ड्यू टू लैक ऑफ यू नो प्लेटफॉर्म ऑफ कमर्शियलाइजेशन ऑफ दोस प्रोजेक्ट्स, वो स्टूडेंट्स के प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट की हद तक रह जाते हैं, उसके बाद वो करने कुछ और लग जाते हैं. तो क्या आप, आई अंडरस्टैंड HEC इज अ रेगुलेटरी बॉडी बट स्टिल यू हैव द रिसर्च फंडिंग्स, तो इस तरह के स्टूडेंट्स को हंट करने के लिए, बिकॉज इस तरह का टैलेंट तो हंट करना पड़ता है, व्हाट आर योर यू नो विजन अबाउट इट? देखिए, दिस इज इसमें तीन चार कंपोनेंट्स हैं, वो सारे मैं एक्सप्लेन करता हूँ. एक कंपोनेंट तो ये है कि फंडिंग में इफ देर इज समथिंग दैट नीड्स टू बी डन, इट हैज टू बी रिकग्नाइज इन योर फंडिंग सिस्टम. तो फंडिंग सिस्टम में हमने क्लियरली रिकग्नाइज कर दिया कि ये चीजें करने की जरूरत है, इसलिए इन चीजों को हम रिवॉर्ड करें. ठीक है, तो हम शुरू से ये कहते हैं कि जी जब आप अप्लाई करें तो आप हमें बताएं कि आपने क्या मसला हल करना है और उसके क्या स्टेप्स होंगे. दैट्स नंबर वन. सेकंड थिंग इज जब हम इवेल्युएट करेंगे तो उसी के बेसिस पर करेंगे, उसके सारे इश्यूज को हमने रिजॉल्व किए. थर्ड थिंग इज कि अगर आपने इसको इंडस्ट्री के साथ लिंक करना है तो उसके लिए हमने अलहदा फंडिंग की एक स्ट्रीम आपके लिए एस्टेब्लिश की. इसी तरह फोर्थ थिंग इज कि अगर आपने किसी को मार्केट में कन्वर्ट करना है तो उसके लिए अलहदा फंडिंग स्ट्रीम है. सो वी हैव एक्चुअली फर्स्ट सेड कि द फंडिंग हैज टू रिकग्नाइज व्हाट नीड्स टू बी डन ताकि आप उसको सपोर्ट कर सकें. लेकिन मसला सिर्फ फंडिंग का नहीं है, मसला जो है काफी हद तक है नंबर वन ऑन कैपेसिटी एंड नंबर टू ऑन अ काइंड ऑफ अ मेंटरिंग सिस्टम. तो द मेन थिंग इज के यू नो इफ अ स्टूडेंट कम्स इन दे शुड बी मेंटर्ड गाइडेड बाय पीपल हु नो हाउ टू सॉल्व पर्टिकुलर प्रॉब्लम्स. तो इस वक्त जो है, यानी अगर आप उस्ताद हैं और आपको एक काम नहीं आता और आपको मैं कहूं कि स्टूडेंट्स को वो उस काम सिखाएं जो आपको खुद नहीं आता, तो आई कैन प्रिडिक्ट कि इसका रिजल्ट कुछ नहीं निकलेगा. तो इस वक्त जो है हमारे पास जो मेंटरिंग सिस्टम्स हैं वो बहुत वीक हैं, इसलिए हमने वो मेंटरिंग सिस्टम्स का एक सेपरेट प्रोसेस शुरू कराया है. इसमें यू नो वी हैव ट्राई टू इंट्रोड्यूस एंटरप्रेन्योरशिप लैब्स, वी आर नाउ टॉकिंग टू द इंक्यूबेशन सेंटर. सो एक और एक इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने की जरूरत. बट द थर्ड थिंग ऑल्सो इज के जो स्किल्स लोगों को चाहिए वो स्किल्स इस वक्त मिसिंग है. राइट, सो यू मे बी अ जीनियस इन योर ओन वर्क बट इफ देर आर सर्टन स्किल्स यू डोंट हैव देन देर हैज टू बी अ सिस्टम विच गिव्स यू दोज स्किल्स एंड रिवॉर्ड्स यू फॉर दोज स्किल्स. तो इस वक्त जो है कई ऐसे स्किल्स हैं जो कि हमारे ब्लाइंड स्पॉट में हैं, जिनको हम बिल्कुल अटेंशन नहीं दे रहे एंड यू नो इनफैक्ट हम उसको डिस्करेज कर रहे हैं क्योंकि हम लोगों को दूसरी तरफ ले जा रहे हैं. तो हमने एक कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम शुरू किया है ताकि जो स्किल्स लोगों को चाहिए स्किल्स में हम इन्वेस्ट करें. यू सी, सो इट्स अ कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम एंड वी हैव ट्राइड टू डील विद इट इन ऑल थ्री डायमेंशंस, नंबर वन ऑन द फंडिंग साइड, नंबर टू ऑन द मेंटरिंग साइड एंड नंबर थ्री ऑन द कैपेसिटी बिल्डिंग साइड. एंड अगेन यू नो वी हैव पुट दोस फ्रेमवर्क्स नाउ इन प्लेस एंड होपफुली वी शुड बिगिन टू सी रिजल्ट्स. Sir, I got your point. You talked about skill. If talking about skill, I was listening to one of the interviews by Steve Jobs, and he gave this point that Apple ki jo production line thi, that was shifted to China because China had more skilled worker. So, but here what we see is that we have a lot of degree programs here. लेकिन associate degree program के ऊपर HEC ने start तो किया, लेकिन उतना focus नहीं है. और एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम्स और स्किल वर्कर्स के ऊपर या स्किल डेवलपमेंट के ऊपर वो फोकस नहीं है. दिस इज माय अजम्पशन. सो व्हाट इज योर विजन एंड पॉइंट ऑफ व्यू ऑन दिस पॉइंट? देखें, चीज ये है, वो वन शुड नॉट फेटिशाइज दीस थिंग्स. चीज ये है कि इफ आई वांट टू टीच समथिंग आई हैव टू नो इट. इफ आई वांट टू सेट अप अ यूनिवर्सिटी I have to hire professors who can then teach things that I want my students to learn. अगर वो हमारे पास वो faculty नहीं होगी तो हम उनको नहीं सिखा सकते. तो अगर आप देखें ये जो पुराना idea है associate degree programs का HEC ने float किया था, it was a totally dysfunctional idea. उसमें यह था कि जी आप
एसोसिएट डिग्री में ले लें और लोगों को कारपेंट्री और यू नो आईटी स्किल्स इस किस्म की स्किल्स पढ़ाने शुरू कर. द प्रॉब्लम वाज दैट दैट फैकल्टी डिड नॉट एग्जिस्ट. तो आपने एक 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 फेटिश बना दिया कि जी एक डिग्री होगी मगर आपके पास जो पढ़ाने वाले हैं वो नहीं है. अगर पढ़ाने वाले नहीं हैं तो आई कैन बेट यू डॉलर्स टू रुपीज कि जी यू विल नॉट गेट द आउटकम दैट यू वांट बिकॉज यू डोंट हैव द पीपल टू टीच इट. सो एंड सेकेंडली हमें ये भी कंसर्न था कि भाई आपके पास ऑलरेडी एक इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है टू गिव स्किल ट्रेनिंग विच इज आर NAVTEC एंड TEFTA's स्ट्रक्चर जिसमें कि ऑलरेडी आप एक ये काम कर रहे हैं, आप उसको क्यों यहाँ पे डुप्लीकेट कर रहे हैं? राइट. सो सो वी हैड अ स्लाइटली डिफरेंट अप्रोच टू दिस थिंग. ठीक है. बट बिफोर आई कम टू दैट लेट मी मेक वन लास्ट पॉइंट. द लास्ट पॉइंट इज दिस कि देखें व्हेन यू लुक एट अ डिग्री एंड ऑल्सो व्हेन यू लुक एट रिक्रूटमेंट यू हैव टू लुक एट इट फ्रॉम अ कॉम्पिटेंसी फ्रेमवर्क. कॉम्पिटेंसी फ्रेमवर्क में हम चार चीजें देखते हैं. ठीक है ना. और मैं जब रिक्रूट करता हूं मैं लोगों से पूछता हूं, नंबर वन आपको आता क्या है, व्हाट डू यू नो. आपको फिजिक्स आती है, इकोनॉमिक्स आती है, आपने किताबें पढ़ी हुई हैं एटसेट्रा. नंबर टू आप क्या कर सकते हैं, राइट. कैन यू यू नो सॉल्व अ बैलेंस शीट इशू, कैन यू सॉल्व सम रिग्रेशन प्रॉब्लम्स. आई मीन देयर नंबर ऑफ ये नॉलेज और स्किल्स में ये डिफरेंस हम करते हैं. नंबर थ्री आपके इंटरपर्सनल स्किल्स कैसे हैं, आप टीम वर्क लोगों के साथ मिलकर काम कर सकते हैं, लीडरशिप कर सकते हैं, फॉलोअर्स आप बन सकते हैं, यू नो ये सारे इंटरपर्सनल. हाउ डू यू वर्क बेटर विद अदर पीपल, यू नो एक्सेस है लोगों के पास आपके एक्सेट्रा. सो इंटरपर्सनल स्किल्स इज द थर्ड डायमेंशन. एंड नंबर फोर्थ इज अ काइंड ऑफ एन इंटरनेशनल डायमेंशन जिसमें टेक्नोलॉजी और ये चीजें आ जाती हैं. सो द मेन थिंग दैट वी हैव टू थिंक अबाउट इज कि जब आपके पास एक स्टूडेंट आता है, you have to make sure that in those 2 or 4 years they get enough knowledge, skills, interpersonal attributes and international awareness that will enable them to become successful in life. Kuch cheeze aap class mein padhate hain, kuch aap labs mein padhate hain, kuch aap extracurricular activities ke padhate hain, kuch aap systems ke through padhate hain. Theek hai na. To ye pura isliye university is important. Wo ghar mein baith ke seekhenge to they will not learn all of those things. That's why you create all of those. तो हमने उन सब चीजों को structure किया कि जी आप undergraduate degree में क्या क्या पढ़ा सकते हैं और क्या चीजें missing है ताकि वो पढ़ाई जाए. उसको हमने कहा कि जी वो general skills ये होने चाहिए which is largely on communications and you know basic knowledge. Disciplinary skills ये होनी चाहिए और फिर काफी focus हमने डाला practical skills के ऊपर कि practical skills ये आपने पढ़ाने हैं ताकि universities recognize करें कि when the student goes out, he or she has to have all of these things in the bag that you give to them. तो ये हमने नई undergraduate बनाई. उसके बाद हमने सोचा कि अब associate degree में हम क्या कर सकते हैं. And then instead of sort of coming up with some fetishized idea कि जिसमें ना हमारे पास उस्ताद है ना उसकी जरूरत है, हमने ये सोचा कि इस program में से what is the most important component that we can give to people in 2 years instead of 4 years. theek hai na. to aap ye samajh le ki pehle hamara jo system tha it was called a 2+2 system, BA BSc followed by MA MSc. it was not an integrated system. humne usko 4-2 kar diya ki ji 4 saal ka program hai jisme ye sab cheeze hum padhayenge aur agar aap 4 saal nahi de sakte to 2 saal mein what are the most important things that we want to give to you taaki wo aap leke chale jao. theek hai na. तो इस तरह से हमने किया. बट इंटायर फोकस इज ऑन कॉम्पिटेंसीज ताकि जब वो स्टूडेंट निकले वी वॉन्ट देम टू बी सक्सेसफुल इन लाइफ. सो वी वॉन्ट टू गिव देम एज मच एज पॉसिबल इन ऑर्डर फॉर देम टू बी सक्सेसफुल. और ये आपके लिए भी इंपॉर्टेंट है एज प्रोफेसर्स और एज द हेड्स ऑफ यूनिवर्सिटीज और हमारे लिए भी इंपॉर्टेंट है एट HEC एज द रेगुलेटर्स कि हम ये सारी चीजों को इन प्लेस करें. सो ऑल ऑफ दोज थिंग्स नाउ वी हैव पुट देम इन प्लेस. ठीक है. एवरीबॉडी नीड्स स्किल्स. ये कहना कि वो सिर्फ एसोसिएट डिग्री में हम स्किल्स दे रहे हैं, दैट इज रॉन्ग. एवरीबडी हु ग्रेजुएट्स फ्रॉम यूनिवर्सिटी नीड स्किल्स. एवरीबडी शुड बी एबल टू आंसर दोज क्वेश्चंस कि आप कर क्या सकते हैं, राइट. व्हाट कैन यू डू इन एडिशन टू आपको आता क्या है, व्हाट डू यू नो. एवरी स्टूडेंट, नॉट ओनली इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स, इवन द स्टूडेंट्स ऑफ ह्यूमैनिटीज, इवन द स्टूडेंट्स ऑफ इंग्लिश लिटरेचर और फिलोसफी हैज टू बी एबल टू आंसर दोज क्वेश्चंस. ये ठीक है ना.
तो यू नो नाउ दिस थिंकिंग इज नॉट रॉकेट साइंस, लेकिन पाकिस्तान में ये नापैद थी एंड दिस इज व्हाई वी हैव बीन पुशिंग इट वेरी अग्रेसिवली. टोटली एग्रीड सर, ये तो बात आपने बिल्कुल ठीक कर दी कि व्हाट वी कैन डू और हाउ वी कैन सॉल्व द प्रॉब्लम्स. नाउ कमिंग टुवर्ड्स द न्यू मिलेनियम प्रोग्राम ऑफ चाइना, देयर वाज नॉलेज बेस्ड इकोनॉमी, देयर वाज कंटिन्यूइंग सिंस लॉन्ग, बट यू हैव अ डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू अबाउट इट. सर, व्हाट्स योर पॉइंट ऑफ व्यू अबाउट नॉलेज बेस्ड इकोनॉमी और उसकी जो इम्प्लीमेंटेशन थी उसके बारे में प्लीज यू नो यू पुट सम लाइट ऑन इट. देखिए यार, चीज ये है कि चाइना ने इनका जो 10th 5-year प्लान था सन 2000 से 2005 वो नॉलेज बेस्ड इकोनॉमी पे था, और जब हमने HEC बनाई तो वो भी नॉलेज बेस्ड इकोनॉमी का कॉन्सेप्ट था उस वक्त भी हमारे पास. तो उसका आइडिया इज फॉर द आइडिया इज के देखें एक के सोसाइटीज वर प्रोग्रेसिंग बिकॉज दे हैड लैंड एंड एवरीबडी वांटेड लैंड और वो जंगे करते थे. फिर एक जमाना आया कि जिसमें मैनेजमेंट बिकेम मोर इम्पॉर्टेंट, कि जी आप यू नो और इंफ्रास्ट्रक्चर इंडस्ट्री जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होगी. नाउ वी आर इन अ वर्ल्ड इन विच नॉलेज कंपोनेंट ऑफ प्रोडक्शन हैज बिकम मोर इम्पॉर्टेंट. यानी मैं आपको सिंपल चीज एक बताऊं कि जैसे एक जमाना था, अब थोड़ा सा उसमें चेंज आया, बट इफ यू थिंक ऑफ अ कंपनी लाइक नाइकी, तो नाइकी एक कंपनी है. जब नाइकी का नाम लेते हैं तो आपको जहन में क्या आता है, क्या बनाती है? आई एम आस्किंग यू अली साहब, व्हाट डज नाइकी डू? सर, जहन में आता है कि दे मेक शूज, दे मेक बैग्स एंड दे मेक नाउ शूज. देखें, बट थिंक अबाउट इट, आई मीन यू नो ये जरा एक शॉकिंग आपके लिए सर. नाइकी इज अ कंपनी व्हिच नाइदर मेक्स शूज nor sells shoes. Shoes जो बनाते हैं वो franchises हैं, कोई Cambodia में है, कोई Vietnam में है, कोई Laos में है, they are independently owned, वो छोटी छोटी वो organizations वो बनाती हैं. और shoes जो बेचते हैं वो आपके इधर shoe stores है, Bata है और service है, और ये लोग बेचते हैं. ठीक है ना, आप कहीं पे भी store पे चले जाएं तो वहां पे वो कोई दुकान होगी जो कि shoes बेच रही हो. But they are making less money. Nike company is making billions, but it is neither producing shoes nor selling shoes. It is only creating knowledge. वो उसका डिजाइन बना देती है और ब्रांडिंग कर देती है और मार्केटिंग कर देती है. All of those are knowledge products, and it makes money from those. Everything else, वो replicate करते हैं कि अच्छा ये तुम कर लो, तुम कर ले, हमारा उसके साथ कोई काम नहीं है. They are low value added. I'm giving that example to try to distinguish between the knowledge component of production and the physical component of production. So, इस वक्त ये हो गया है हमारी दुनिया में कि the knowledge component of production has become the most valuable component. तो हमारे लिए भी ये चीज बहुत जरूरी है कि हम knowledge component को इजाफा दे सकें. उसके जो सारे कंपोनेंट हैं, डिजाइनिंग के, इंप्रूवमेंट ऑफ डिजाइन, एफिशिएंसी के, प्रोडक्टिव एफिशिएंसी, प्रोसेस एफिशिएंसी, उन चीजों, इन चीजों में पैसा है, ब्रांडिंग में पैसा है, मार्केटिंग में पैसा है, राइट? सो दीज आर द थिंग्स व्हिच एक्चुअली मेक मनी फॉर पीपल. सो बट इफ वी आर गोइंग टू डू इट, देन वी हैव टू इन्वेस्ट अ लॉट इन हायर एजुकेशन, बिकॉज दैट इज द प्लेस वेयर ऑल दीज थिंग्स कम फ्रॉम. तो चाइना ने एक मैसिव ट्रांसफर किया रिसोर्सेज इनटू हायर एजुकेशन एंड दे गेव पीपल द स्किल्स दैट दे नीडेड इन ऑर्डर टू बी एबल टू डू दिस वर्क. हमने पैसा डाला फेक डिग्रीज बनाने में. द रिजल्ट इज दैट चाइना इज एबल टू नाउ गेट इनटू द नॉलेज इकोनॉमी एंड पाकिस्तान इज एक्सक्लूडेड फ्रॉम द नॉलेज इकोनॉमी बिकॉज वी डोंट हैव अ सिस्टम that actually values knowledge. ठीक है ना, अगर मैं आपको डिग्री दे देता हूँ बगैर कॉन्टेंट के, आई एम डी वैल्यूइंग नॉलेज. इफ आई फोकस ऑन द कॉन्टेंट एंड हैव द डिग्री रिफ्लेक्ट द कॉन्टेंट, आई एम वैल्यूइंग नॉलेज. तो 20 साल तक हमने नॉलेज को डी वैल्यू किया पाकिस्तान में. हमने मुफ्त की डिग्रियां देनी शुरू कर दी लोगों को, हमने मुफ्त में रिसर्च के पर्चे छापने शुरू कर दिए, उसमें कॉन्टेंट कुछ नहीं है, हमने छापने शुरू कर दिए. वी है The China started exactly at the same time, but they focused the content of education
and the content of research. And they transformed it. They also put in a lot more money than we did. और इस वक्त तो बहुत ही डिस्ट्रॉय कर दिया है पैसे काट काट के, लेकिन उस वक्त हम पैसे देने को तैयार हैं, पैसे कर दिए. ठीक, सो मेरा कंसर्न जो है, देर आर पीपल विथ सम फेक अंडरस्टैंडिंग ऑफ कोट एंड कोट द नॉलेज इकोनॉमी, हु आर बेसिकली यूजिंग इट एज अ वे ऑफ मेकिंग मनी फॉर देमसेल्व्स. दे हैव नो इंटरेस्ट व्हाटसोएवर इन एक्चुअली द नॉलेज इकोनॉमी, बोथ द कॉन्सेप्ट and its operation. So meri opposition knowledge economy ke sath nahi hai, meri operation snake oil salesman ke sath, opposition snake oil salesman ke sath hai, jo us cheez ka fayda utha ke aapse paise batorne ki fikr mein. That is my view on this. I agree with you, sir. My next question to you, sir, I understand that you have time constraint or time bhi khatam ho raha hai, but last but not the least, my question is that what are the five outcomes which we can expect jab aapka tenure end hoga HEC as an HEC chairman, ke HEC kaun se outcomes panch honge jo top honge jo jiski wajah se revolutionize hoga Pakistan and our higher education. Dekhen, number one, HEC will be converted into a rule based organization, not a feudal organization which dispenses favors. Money dispensation is the least part of what HEC does. It should do it on the basis of merit and on the basis of simple rules, rather than if I like your face, I'll give you money. If I don't like your face, I won't give you money, etc. HEC will get converted into a rule-based organization. That is number one. Number two, as far as the so usme sare cheez hum ye hai ki sare rules regulations etc ko humne uska proper compendium ab banana hai, bana rahe hain, to takriban 90% complete hai, jo ki it's a legacy that I will leave for the education system. Number two, ki aapke jo educational programs ki orientation should be towards creating content rather than towards spurious pieces of paper. So both the undergraduate program and the PhD program, we have completely recast them, and we will leave them in which they will begin to deliver. Number three, research is going is now completely oriented towards producing outcomes and impacts, rather than jo ek kisam ka crap research ek churn out ho raha. जो वाकई अच्छा काम कर रहे हैं उनको सपोर्ट किया जाए, उनको रिवॉर्ड किया जाए, जो ये दो नंबर का काम कर रहे हैं उनको वीड आउट किया जाए. नंबर फोर, द एप्लीकेशन ऑफ टेक्नोलॉजी एंड डेटा इन हायर एजुकेशन, डेटा कलेक्ट हो और एविडेंस बेस्ड हम उसकी पॉलिसी बनाए. तो इसमें हायर एजुकेशन मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम्स एंड हायर एजुकेशन डेटा रिपोजिटरी आर टू वेरी इंपॉर्टेंट components of the work that we are doing. And number five, building up the human resource capacity of the education system, jisme humne ek national academy of higher education banayi hai, jiske sirf banane se nahi hota, uske procedures aur systems ko humne improve kiya hai. Aur dusra education testing council banayi hai, jiska ke purpose ye hai ki everybody should know that they will be evaluated, so that on the basis of that evaluation, the both aapke kaam की क्वालिटी करो और आपको रिवॉर्ड्स और पनिशमेंट भी उसके साथ लिंक किए जाए. तो दीज आर द फाइव एरियाज दैट वी हैव सेट आउट फॉर आवरसेल्व्स एंड वेरी कॉन्फिडेंट इफ दिस क्राइसिस इज ओवर दैट वी विल गेट बैक ऑन ट्रैक एंड डिलीवर इट बाय द टाइम आई लीव माय ऑफिस. इंशाल्लाह सर, वी आर लुकिंग फॉरवर्ड एंड यू नो जस्टिस इज सम ऑफ ऑल द मॉरल ड्यूटीज एंड वी आर लुकिंग फॉरवर्ड कि ये क्राइसिस ओवर हो, यू रीजॉइन द ऑफिस and you you know jo aapne abhi baatein ki hai inko fulfill bhi kare and higher education jo hai Pakistan mein wo better ho and we move toward a better community, better nation and a happier nation. Any sir last word about the future of higher education you want to say, koi vision aapka ek last sum up karne ke liye is puri discussion ko, that what is higher education here to you? Main aapke through aapke students ko, younger faculty, graduate, people who have ideas, please write to me. ये मैं हमेशा से, मेरा ईमेल भी आपके लिए खुला था, मैं मेरा व्हाट्सएप भी आपके लिए अवेलेबल था.
मैं और जो आपके मैसेज आ जाते थे आई वुड रीड देम बिकॉज आई बेसिकली वांट टू एनकरेज द पीपल हु आर रियली डूइंग गुड वर्क प्लीज राइट टू मी अबाउट योर आइडियाज अबाउट द थिंग्स दैट यू आर डूइंग सो दैट वी कैन क्रिएट द स्ट्रक्चर्स व्हिच सपोर्ट यू एंड सपोर्ट द गुड वर्क दैट यू आर डूइंग rather than the kind of spurious work that seems to have been supported in the past. Thank you very much, sir. We are really thankful that you have joined this session. And thank you, Mia Imran sahab, as well, that you welcomed Dr. Sahab. And the session is off for the day, sir. Thank you very much for your precious time, and I wish you best of luck. Thank you, ji. Thank you very much. And thank you, Mia sahab. Thank you for the office. Not participate much, but I'm very grateful to the chairman, Higher Education Commission, Dr. Banoli. Thank you so much for participating and interacting with our, answering all our questions. Thank you so much. Wish you all.